इस बंदे की तस्वीर अगर बैक साइड पे भी लगाया जाए तो सब्सक्राइबर इतने बढ़ जाते हैं, व्यूज़ इतने बढ़ जाते हैं और कमेंट इतने आते हैं कि बात छोड़ दो। आप कह रहे हो कि ये बंदा इलेक्शन हार गया है, थोड़ा जा अक्ल को हाथ मारो। सब लोगों को पता है कि आप लोगों ने धांधली की है, धांधली से इलेक्शन जीते नहीं जाते। आप लोगों की पोजीशन और कमज़ोर हो गई है। जब अदालत ये दोबारा गिनती करवाएगी तो इमरान 180 सीटें ले जाएगा वफाकी। आप लोगों की सोच है, इस लोग की नाम लेके तो व्यू चैनल जो है, न्यूज़ चैनल, वो सब्सक्राइबर ले रहे होते हैं, वो कमेंट बढ़ा रहे होते हैं अपने। तो आप कह रहे हो कि ये बंदा, उनको सीटें बस 100 सीटें मिली हैं। इस बंदे के नाम पर तो सीटें हज़ारों मिलती हैं।